भाई i5 12 या फिर i3 14 जनरेशन? भाई i5 12 ऑब्वियसली 6 कोर 12 थ्रेड 4 कोर 8 थ्रेड, कौन लेगा i3 प्राइस में? तो ऑब्वियसली i5 12 जनरेशन, क्योंकि i3 14 जनरेशन ऑलमोस्ट i5 12 जनरेशन प्राइस में आ रहा है। एंड स्पीड की बात करूं फिर भी 1% ज्यादा स्पीड है i5 12 जनरेशन की। गेमिंग किस पे अच्छी हो जाएगी ज्यादा? i5 12 जनरेशन। और एडिटिंग? i5 12 जनरेशन, क्योंकि इसमें कोर्स और थ्रेड ज्यादा है। प्राइस क्या है i5 12 की? i5 12 की चल रही 9,800 रुपए। और i3 14 की कितनी आएगी? लॉन्च तो नहीं हुआ अभी इंडिया में एग्जैक्टली, लेकिन आएगा ऑलमोस्ट सम अराउंड 10,000 रुपए के। तो कौन सा वैल्यू फॉर मनी हुआ, i3 या i5? ऑब्वियसली i5 की जनरेशन कम है लेकिन स्पीड सेम है। तो लेना है अगर आपको i5 या i3 कोई सा भी, आना जरूर इन्फिनिटी गैजेट दिल्ली, क्योंकि यहाँ पे मिलेगी सही डील ऑन द गुड।